हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो दोस्तों, आपने थंबनेल में देख लिया होगा मैं ऐसी क्या बात बताना चाहता हूं जो सभी भाइयों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों। वो बात मैं बताऊंगा वीडियो में दोस्तों। तो वीडियो को देखते ही प्लीज़ लाइक कर देना। और दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट यही है, जो भी भाई इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ शेयर कर दें ताकि ये इन्फॉर्मेशन सभी भाइयों में फैल सके और सभी भाई सतर्क रह सकें। तो दोस्तों, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और बिल्कुल एंड तक देखना। एक बहुत ही छोटी वीडियो है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। 40 डिग्री टेम्परेचर से तो नॉर्मल कम हो ही नहीं रहा, और जिसमें 42-43 डिग्री टेम्परेचर भी चला जाता है। और शाम को होता है करीब जाके 40-42-43, दिन में रहता है कई कभार और ज़्यादा बढ़ जाता है, और कई जगह पे तो बहुत ही ज़्यादा है। तो दोस्तों, मेरे साथ ऐसी गर्मी में एक घटना सी घटी। क्या हुआ, मैं ना कहीं जा रहा था, तो दोस्तों मैंने रोड पे देखा एक ऑटो वाले ने ना ऑटो स्टार्ट करा। जैसे ही उसने गियर लगाया, जैसे ऑटो आगे बढ़ा, नीचे डॉग लेटा हुआ था दोस्तों, उसके ऊपर चढ़ गया तो उसकी जो लेग है उसमें फ्रैक्चर आ गया दोस्तों। बहुत ज़्यादा रोया। फिर पब्लिक ने देखा, उसको उठा के साइड में रखा। फिर जैसे तैसे एनिमल हेल्पलाइन जो भी किया, बुलाया गया, उसको हॉस्पिटल ले गया, हमारे इधर ही है एक नियर बाय। तो दोस्तों उसमें ले गए, जैसे तैसे उसका जो भी इंतजाम किया। तो दोस्तों, प्लीज़ आपसे मैं यही बताने के लिए आया हूँ, सभी सतर्क रहें। गर्मी इतनी पड़ रही है कहीं पर। एक तो पहली बात, पेड़ ख़त्म हो चुके हैं, पेड़ है ही नहीं कहीं पर। भाइयों, सभी से रिक्वेस्ट है, पेड़ लगाइए यार, ये सब आपके लिए ही है, ठीक है। तो छाँव पेड़ की वजह से रहती है, लेकिन पेड़ ही नहीं है तो छाँव क्या रहेगी भाइयों। तो इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, डायरेक्ट धूप आती है रोड पर। तो डॉग क्या करते हैं दोस्तों, छाँव का सहारा लेने के लिए, थोड़ी सी ठंडक पाने के लिए ये कारों के नीचे, ऑटो के नीचे घुस जाते हैं, जहाँ पर छाँव होती है, थोड़ी सी ठंडक एरिया रहता है। तो दोस्तों, ऐसे में क्या करते हैं लोग, वो आते हैं अपनी कार या ऑटो में बैठते हैं, सीधे चला देते हैं। दोस्तों, ये नहीं पता गर्मी का टाइम है, कोई ना कोई पशु या जानवर नीचे हो सकता है। तो प्लीज़ एक बार गाड़ी के नीचे ज़रूर चेक करें, क्योंकि कोई भी डॉग, कोई भी बिल्ली वगैरह भी हो सकता है, ठीक है। वो छाँव के लिए आपकी गाड़ी का आसरा ले सकते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों, इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि सभी भाइयों को ये बात पता चल सके। मेरे सामने ये वाक़या हुआ, ये कल की बात है दोस्तों, जिस पर आज मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो अब बताओ, एक बेजुबान की टांग टूट गया यार, ये सही नहीं है। देखो, तो आप थोड़ा सा देख लोगे ना, तो किसी की जान बच सकती है। बाई चांस टांग नहीं होती, उसके गला होता, हेड होता, तो दोस्तों उसका हेड दब जाता, जिससे कि उसकी ऑन द स्पॉट डेथ भी हो जाती। दोस्तों, ये आप अगर एक छोटी सी वीडियो, इस वीडियो को शेयर करते हो तो आप एक बहुत बड़ा काम कर दोगे। प्लीज़ दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करना। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल।